चलिए जी, आज बनाते हैं वेजिटेबल से कुछ डिफरेंट सी रेसिपी। इस रेसिपी को आपने मीठे में बनाया होगा सेवई की तौर पे, तो मैं इसमें पानी ऐड करूँगी और कुछ नमक थोड़ा सा ऑयल के साथ इसे सेपरेट करके इस तरीके से छान के निकाल लूँगी। फिर एक पैन में जीरा, मस्टर्ड ऑयल और प्याज वगैरह के साथ में सारी चीज़ें पीनट के साथ में डाल के इस तरीके से तैयार कर लूँगी। मटर वगैरह भी डाल दूँगी, ये ऑप्शनल है। टमाटर डालूँगी और कड़ी पत्ता तो बिल्कुल डालूँगी क्योंकि मेन फ्लेवर तो कड़ी पत्ता के साथ ही आता है। फिर नमक और कुछ स्पाइसेस वगैरह डालूँगी। ये सारी चीज़ें मिलाकर 5-10 मिनट तक सौते करूँगी धीमी आंच पे। उसके बाद से ये हम सेवई जो है उसको हम मिक्स करके इस तरीके से रेडी कर लेंगे। थोड़ा सा चटपटा के लिए हम नींबू ऐड करेंगे और धनिया पत्ते से गार्निश करेंगे और एंजॉय करेंगे। ज़रूर ट्राई